लोग कहते हैं छींक आने पर भगवान आपका भला करे, लेकिन क्या आप जानते हैं छींक आती क्यों है? जब हमारी नाक में धूल, एलर्जी या बैक्टीरिया फंस जाते हैं, तो दिमाग एक सिग्नल भेजता है। हमारी नाक और फेफड़े जोर से हवा बाहर फेंकते हैं। यही छींक है, यानी छींक आपके शरीर का सेल्फ क्लीनिंग सिस्टम है। क्या आप जानते हैं दुनिया की सबसे तेज छींक 160 किमी घंटा की स्पीड से निकली थी? कमेंट में बताओ। आपको आखिरी बार छींक कब आई थी?